नमस्कार दोस्तों, मैं रवि कुमार चंद्रनगर गांव पालिका वार्ड नंबर 4 पोखरिया सरलाही नेपाल से ऑल इलेक्ट्रॉनिक रिपेयर में आप सबको हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों मैं आप सबके बीच एक फिर से नया वीडियो लेकर आया हूं। दोस्तों आप देख पा रहे होंगे आज अपने पास स्टार गोल्ड का होम थिएटर आया है। दोस्तों इसमें प्रॉब्लम है कि कोई भी साउंड नहीं आ रहा है, नहीं तो बेस साउंड दे रहा है, नहीं ट्रेबल साउंड दे रहा है, कुछ भी नहीं आ रहा है। दोस्त ये फुल्ली साउंड डेड प्रॉब्लम है दोस्तों, फुल्ली डेड। तो आइए दोस्तों इसको चेक करते हैं किस प्रकार से ठीक किया जाए। दोस्तों तब तक हम मोबाइल को स्टैंड में सेट कर देते हैं और इस होम थिएटर को खोलते हैं। दोस्तों तो बस आप इस वीडियो पे बने रहें। दोस्तों आप देख पा रहे होंगे दोस्तों यहाँ पर म्यूजिक हमने प्ले कर दिए हैं, ठीक है दोस्तों। फिर भी यहाँ पर कोई आवाज़ नहीं दे रहा दोस्तों, कोई आवाज़ नहीं। तो आइए दोस्तों इसको ओपन करते हैं और खोल कर देखते हैं इसमें क्या क्या है। तो दोस्तों आप देख पा रहे होंगे दोस्तों, इसको खोल रहे हैं, ठीक है। आइए आप देख पा रहे होंगे दोस्तों हमने इसे खोल दिए। आइए खोलकर इसको देखते हैं। आप देख रहे होंगे दोस्तों ये चूहा का काम है, ठीक है दोस्तों। ये चूहा ने इसको बर्बाद किया। आइए इसको और आगे देखते हैं क्या क्या है। सो अब देख पा रहे होंगे दोस्तों यहाँ पर तो कुछ ऐसा वायरिंग कटा हुआ नहीं है, कुछ भी नहीं कटा हुआ है दोस्तों। आइए इसको चेक करते हैं इसमें क्यों क्या प्रॉब्लम है, सो चेक करते हैं दोस्तों। आइए इसको फोकस करते हैं बोर्ड पर। आप देख पा रहे होंगे दोस्तों अब इसका हम ऑन करते हैं बटन। आप देख रहे होंगे हमने ऑन कर दिए, ठीक है। यहाँ पर भी देख रहे होंगे लाइट जल रहा है दोस्तों, ठीक है। और हमिंग भी आ रहा है दोस्तों, इसमें हमिंग आ रहा है। आइए अब इसको चेक करते हैं क्या क्या है, क्यों है। सो आप देखिए, सबसे पहले देखिए दोस्तों यहाँ पर ये ट्रांजिस्टर तो ख़राब नहीं है ना, तो इसके लिए आप क्या करें, एक ट्यूजर से या किसी भी चीज़ से ट्रांजिस्टर को जो इनपुट होता है ना दोस्तों उस पर आप टच करें। अगर आप उस पर टच करेंगे तो टच करने से आपका हमिंग आएगा, तो उससे पता चल जाएगा कि हाँ हमारा ट्रांजिस्टर सही है या ख़राब है। सो दोस्तों आप देख पा रहे होंगे दोस्तों ये हमिंग कर रहा है। मैं आपको दिखा रहा हूँ बक्सा नज़दीक कर लाकर इसका, ठीक है। अब देख रहे होंगे दोस्तों आप देख रहे होंगे ये हमिंग वाइब्रेट कर रहा है, टच करने से वाइब्रेट कर रहा है, यानी कि ये हमारा ट्रांजिस्टर सही है दोस्तों। अब देख पा रहे होंगे दोस्तों ये भी सही है, ठीक है दोस्तों, ये भी अपना सही है। और ये जो बैस वाला है आप देख पा रहे होंगे दोस्तों बैस वाला भी सही है। तो आइए दोस्तों इसमें क्या प्रॉब्लम है इसको सही तरीक़ा से चेक करते हैं। तब मल्टीमीटर निकालेंगे, ठीक है दोस्तों। हमने ये मल्टीमीटर लिए और मल्टीमीटर लेकर आप इसमें चेक करें कि क्या हमारा ग्राउंड से ये टच तो नहीं है। अब देख पा रहे होंगे दोस्तों ये शॉर्टिंग भी नहीं है। आप मीटर पर फोकस करें दोस्तों, यहाँ पर कोई शॉर्टिंग नहीं है, ठीक है, कोई शॉर्टिंग नहीं है दोस्तों। तो ये जितने भी कैपेसिटर लगा हुआ है ये सिस्टम आईसी के पास, इसको हम चेक करते हैं क्या ये यहाँ पर जो कैपेसिटर लगा हुआ है वो ख़राब है कि ये सिस्टम आईसी ख़राब है, ठीक है दोस्तों। तो आप देख पा रहे होंगे दोस्तों यहाँ पर कोई बीप नहीं कर रहा है, ठीक है।
तो आइए इसको अब एक डायरेक्टली लगाकर आप चेक करें क्या वो बज रहा है कि नहीं बज रहा है। तो आइए उससे पहले हम ब्लूटूथ में लैपटॉप से कनेक्ट कर देते हैं और बजाकर चेक करते हैं कि क्या ये प्रॉब्लम कहाँ से है और कैसे है। सो दोस्तों तब तक हम वीडियो को रोकते हैं और लैपटॉप को कनेक्ट करते हैं ब्लूटूथ से। आप देख पा रहे होंगे दोस्तों, सुन पा रहे होंगे, हमने लैपटॉप में वीडियो प्ले कर दिए हैं। अब इसको होम थिएटर में कनेक्ट करते हैं दोस्तों। तो उससे पहले हम लैपटॉप का यूट्यूब ब्लूटूथ ऑन करते हैं दोस्तों। ब्लूटूथ ऑन कर कर इसको कनेक्ट करते हैं। हमने ब्लूटूथ को ऑन कर दिए हैं दोस्तों और यहाँ से कनेक्ट करते हैं। आप देख पा रहे होंगे, सुन पा रहे होंगे दोस्तों, ब्लूटूथ इसमें कनेक्ट हो गया है। तो आइए अब इसको चेक कर लेते हैं कि क्या कहाँ से प्रॉब्लम है। सो दोस्तों बिल्कुल 110% ये दोस्तों ये जो सिस्टम आईसी है, सिस्टम आईसी में फॉल्ट है दोस्तों। तो आइए इसको यहाँ पर ट्यूटर पर पहले लगा कर चेक करते हैं कि क्या यही प्रॉब्लम है, सिस्टम आईसी प्रॉब्लम है कि और कुछ। तो आप देख पा रहे होंगे दोस्तों, इसको यहाँ पे हम टच करते हैं। आप देख पा रहे होंगे दोस्तों, ये बिल्कुल ये सिस्टम आईसी का ही फॉल्ट है। इनपुट हो रहा है, ब्लूटूथ से साउंड आ रहा है दोस्तों। जो म्यूजिक हमने प्ले किए हैं उसका ऑडियो आ रहा है, बस ये सिस्टम आईसी ख़राब होने की वजह से ये फॉल्ट है दोस्तों। तो दोस्तों हमने कस्टमर से बात भी की है, ठीक है दोस्तों, कस्टमर से बात की, उनको हम बताए भी कि इसका सिस्टम आईसी का प्रॉब्लम है। तो सिस्टम आईसी तो मिलेगा नहीं, इसको चालू करने के लिए या तो हम डायरेक्टली चालू कर सकते हैं, बजने के लिए वैसा ही बजेगा, पर इसका जो वॉल्यूम है वो वॉल्यूम काम नहीं करेगा दोस्तों, बाकी सभी चलेगा। और जब उनको हमने बताएं तो वो बोलता है कि नहीं अभी हमारे पास पैसा नहीं है, बस इसी को किसी भी तरीके से ठीक कर दीजिए। तो आइए इसी को हम ठीक करते हैं दोस्तों। तो बस आप वीडियो पर बने रहें और देखते रहें कि किस प्रकार से हम ठीक कर रहे हैं दोस्तों। आइए इसको यहाँ पर सोल्डरिंग कर देते हैं दोस्तों। पहले इसको यहाँ से रिमूव करते हैं, ठीक है दोस्तों, और यहीं पे सोल्डरिंग करते हैं पहले। अब देख पा रहे होंगे दोस्तों, हमने यहाँ पर सोल्डरिंग कर दी है और करने के बाद यहाँ पर अटैच भी कर दिया। देख रहे हैं दोस्तों, ये बजने लगा है दोस्तों। सुन पा रहे होंगे दोस्तों, ये बजने लगा है, पर ये बस ट्यूटर ही बज रहा है दोस्तों, बैस नहीं बज रहा था। ये बैस को भी बजाते हैं दोस्तों। बैस को कैसे बजाया जाए आइए इसको भी चेक करते हैं। तो बस यहाँ से आप एक उठाकर इसको भी दे दें, बैस के लिए भी दे दें आप। बैस के लिए भी दे रहे हैं दोस्तों। बैस की आप देख सकते हैं यहाँ पर ये 4558 आपका आईसी लगा हुआ है दोस्तों, ठीक है। तो इसका इनपुट है जो दूसरे नंबर और तीसरे नंबर का जो होता है ना, ये इनपुट होता है दोस्तों, ठीक है। जो दूसरे नंबर और तीसरे नंबर का जो लेग है ये इनपुट लेग है। तो इसमें से आप दे दें, दोनों पर दे दें या किसी पर एक पर भी दे देंगे फिर भी चलेगा दोस्तों। आप देख रहे हैं कि दोस्तों ये बैस भी चलने लगा है, ठीक है। पर ऑडियो में जो ट्यूटर का है बस लेफ्टे चल रहा है, राइट नहीं चल रहा है दोस्तों। तो आइए इसको भी चलाते हैं, राइट का भी कनेक्शन कर देते हैं दोस्तों। तो राइट के लिए यहाँ पर हम सोल्ड कर दे रहे हैं, ठीक है दोस्तों। आप देख पा रहे हैं यहाँ पर हमने सोल्ड कर दिए। आप देख पा रहे होंगे दोस्तों, ये सेट बिल्कुल रेडी हो गया, ठीक है। आप देख पा रहे होंगे हमने यहाँ पर क्या क्या किए हैं।
ये सिस्टम ऐसी ख़राब होने की वजह से हमने डायरेक्टली ऑडियो इन कर दिए दोस्तों। हमने चेक किए तो ये सारा ट्रांजिस्टर ओके है, पर फिर भी आउटपुट में कोई आवाज़ नहीं था, क्योंकि इनपुट में कुछ मिलता ही नहीं तो आउटपुट में कहाँ से आता दोस्तों। तो हमने क्या किया, ये सिस्टम ऐसी तो मिलना मुश्किल है दोस्तों, तो हमने डायरेक्टली इन कर दिए, यहाँ पर ऑडियो इन कर दिए तो ये बजने लगा है। और बजने के साथ साथ इसमें एक प्रॉब्लम ये रहेगा कि जो इसका सिस्टम वाला वॉल्यूम है दोस्तों, वो वॉल्यूम नहीं काम करेगा, बाकी सारा चीज़ काम करेगा, पहले के जैसे ही बजेगा, बस वो वॉल्यूम नहीं काम करेगा दोस्तों। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, और इस काम को सीखना चाहते हैं तो चैनल के सब्सक्राइब करें दोस्तों। इस चैनल पे आपको जो भी वीडियो मिलेगा बिल्कुल राइट मिलेगा, फेक वीडियो नहीं मिलेगा दोस्तों। तो ठीक है दोस्तों, ये वीडियो देखने के लिए आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। आपका दिन मंगलमय हो।